सो फाइनली गाइस आप लोग देख सकते हो मैं कि इसका इंजन खोल चुका हूँ और ये देखो पूरा हेड है, ये हेड है ना पूरा वाल इसमें पूरा खुल गया है। तो गाइस अभी हम लोग इसका वाल चेंज करेंगे और गाइड मारेंगे, लेटिंग करेंगे गाइस। इसको करने के बाद ना ये देख सकते हैं पूरा पिस्टन पकड़ चुका है, इसको लेके जाएंगे लेट मशीन से, इसका पूरा पिस्टन हम लोग निकालेंगे। निकालने के बाद इसको फ्री करेंगे क्रेन को, क्योंकि क्रेन थोड़ा सही लग रहा है, ठीक है। और गाइस ये देखो पूरा ब्लॉक खत्म हो चुका है। तो गाइस अभी आप लोग गाइस फाइनली आप लोग वीडियो में दे रहे हो। तो